जब आप अल्लाह ताला को अपना दोस्त बना लेते हैं ना, अल्लाह ताला भी आपको अपना दोस्त बना लेते हैं। ही विल प्रोटेक्ट यू। हर मुश्किल से, हर प्रॉब्लम से आपको वो निकालेंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलल। अल्लाह ताला दोस्त हैं, प्रोटेक्टर हैं, गार्डियन हैं ईमान वालों के। अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे छोड़ दें, ही इज द बेस्ट ऑफ द प्लानर। अल्लाह ताला प्लानिंग करेंगे। आपका काम है सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे भरोसा करना, एंड अल्लाह सुब्हानहू व तआला विल डू द रेस्ट।